दिल्ली के चिकन जैसा टेस्ट और दिल्ली के चिकन का कंपटीशन तो यार कहीं हो ही नहीं सकता। और अगर आप लोगों को दिल्ली के ऑथेंटिक चिकन का टेस्ट ट्राई करना है ना, तो यार आज मैं आप लोगों को एक ऐसी जगह बताने वाला हूँ। और इस रेस्टोरेंट की जोमेटो पे टॉप रेटिंग और टॉप रिव्यूज भी हैं। इस रेस्टोरेंट का नाम है दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस। अगर आप लोग राजपुर रोड पे अपनी फैमिली के लिए कोई फाइन डाइन रेस्टोरेंट ढूंढ रहे हो ना, तो इससे बेस्ट तो यार कोई हो ही नहीं सकता। और ये लोकेशन आप लोगों को पैसिफिक हिल्स पे मिल जाएगी, मसूरी डाइवर्जन के पास। स्टार्टर्स में मैंने सबसे पहले ऑर्डर किया चिकन टिक्का रोल, चिली चिकन, लेमन चिकन और तंदूरी विंग। यार इनके चिकन टिक्का रोल का ना साइज इतना बड़ा था यार, 2 लोग ना आराम से खा सकते हैं। मेन कोर्स में मैंने ऑर्डर किया चिकन रारा और गार्लिक नान। भाई चिकन ना देखने से इतना टेस्टी लग रहा था, और गार्लिक नान के साथ जो मजा आया ना, सच्ची बता रहा हूँ। और ये सिर्फ मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं ना इनका रेगुलर कस्टमर हूँ। आप लोगों को भी होने में देरी नहीं लगेगी। और आप लोग ना यहाँ पे अपनी कार पार्क करके कार में बैठ के भी ऑर्डर दे सकते हैं और मस्त एंजॉय कर सकते हैं। तो यार फॉलो कर दो और अपने दोस्तों को शेयर कर दो।